हेलो एवरीवन, नमस्कार। आज आप देख रहे हैं ये गीज़र हमने ओपन करके रखा है। मैं हैवेल्स में टेक्नीशियन हूँ मैं, और हम ये सर्विस दे रहे हैं गीज़र की। तो ग्वालियर में हमने ये सर्विस विज़िट किया है, तो देख पा रहे हैं सामने से कस्टमर की कंप्लेंट है। गीज़र नया है, करीब दीपावली पे ही परचेज किया है 2023 में। ये टक टक से आवाज़ आ रही है, आप देख पा रहे होंगे। अब घबराए नहीं, ऐसा कोई इसमें बड़ा फॉल्ट नहीं है। ये ऑटोमेटिकली काम करता है। ये मॉडल बहुत ही प्यारा मॉडल है। ये गीजर संबंधित कोई भी जानकारी कमेंट करके पूछ सकते हैं। ऑल ऑफ यू, थैंक यू।